बैक टू माय चैनल मॉमीज प्लैनेट इंडिया। मैं पल्लवी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। छोटे बच्चे अगर घर में हैं तो सर्दियों में कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम बहुत कॉमन हो जाती है। थोड़ा भी कुछ वो ठंडा खाते हैं, थोड़ी भी उन्हें ठंड लगती है तो तुरंत से उन्हें कफ एंड कोल्ड हो जाती है। तो हर बार मेडिसिन देना सही नहीं होता। कुछ चीज़ों का इलाज हम घर पे भी कर सकते हैं, तो हमें बिल्कुल पता होना चाहिए कुछ घरेलू उपाय के बारे में कि बच्चों को अगर कफ एंड कोल्ड हो गई है तो कैसे उसे घर में ठीक करें। ऐसे में एक चीज़ का इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जो बच्चों के कफ एंड कोल्ड में बहुत ही फ़ायदा करता है। वो है आपका अजवाइन। आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पिक्चर में आपको दिखा रही हूँ, ये अजवाइन के दाने हैं। तो इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है अगर घर में छोटे बच्चे हैं और उन्हें कफ एंड कोल्ड हो गई है। तो आज मैं आपको बताऊँगी अजवाइन के 5 चमत्कारी फ़ायदों के बारे में। इसे आप कैसे यूज़ करेंगे अगर आपके बच्चे को कफ एंड कोल्ड हो गई है, सर्दी की वजह से पेट में मरोड़ हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो कैसे आप अजवाइन का यूज़ करेंगे ताकि आपके बच्चे जल्द से जल्द ठीक हो जाएं। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं अजवाइन के 5 चमत्कारी फायदों के बारे में। सबसे पहला फायदा, मान लीजिए आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा कफ हो गई है, छाती में पूरा कफ भर गया, उसकी नोज़ बंद हो रही है, बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान है, तो यहाँ पे अजवाइन की पोटली से सिकाई करें। अब अजवाइन की पोटली कैसे बनाना है, मैंने इस पर एक वीडियो बनाया जिसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगी, वो आप देख लेंगे। लेकिन मोटा मोटी मैं आपको यहाँ बता देती हूँ कि एक साफ मलमल का कपड़ा लेंगे, 2 चम्मच अजवाइन लेंगे, तवा पे उसे धीमी आंच पे आप गर्म करेंगे। जब उसमें से खुशबू आने लगे पोटली में रख के बंद कर दें। पोटली को तवे पे हल्का गर्म कर लें। इसके बाद बच्चों की छाती को सेके, यहाँ पे पाम को सेके और पैर की जो पंजे होते हैं उनको सेके, पीठ को सेके। तो इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। जो बच्चे को कंजेशन हो गए उसमें काफ़ी आराम मिलता है। इसके बाद उस पोटली को फिर से हल्का गुनगुना करके बच्चे के सिरहाने में डाल दें। ऐसा अगर आप 2 से 3 बार करते हैं तो बच्चे की जो कंजेशन है, कफ है, उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। बच्चों की जो नाक बंद हो गई है उससे भी खुलने में बहुत फ़ायदा मिलता है। तो ये पहला इस्तेमाल है अजवाइन का। दूसरा इस्तेमाल, बच्चे की नोज़ बहुत ज़्यादा बंद हो रही है या फिर बड़े लोगों की नोज़ बहुत ज़्यादा बंद हो रही है, तो यहाँ पे आप अजवाइन की पानी का भाप लें। तो लेना कैसे है, तो आप क्या करेंगे, एक पतीले में पानी डाल देंगे गर्म होने के लिए। जब वो पानी अच्छे से बॉयल करने लगे तो 2 चम्मच भर के आप उसमें अजवाइन डालेंगे। जब वो अच्छे से खौलने लगे तो बंद कर देंगे और जैसे आप भाप लेते हैं टॉवल डाल के उस तरह से भाप लेंगे। तो अजवाइन की पानी का भाप लेने से भी जो कंजेशन है उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। जो हमारे छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए तो भाप दिलवाना मुश्किल है, तो वहाँ आप क्या कर सकते हैं, एक कमरे को बंद कर सकते हैं, एक पतीली में आप खौलता हुआ पानी डालेंगे, अजवाइन का भाप बनाएंगे और उस रूम में उस पतीली को डाल देंगे। तो रूम में जब वो एटमॉस्फेयर बनेगा भाप का तो बच्चा उसे इनहेल करेगा, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। छोटे बच्चे को डायरेक्ट वहाँ एक्सपोज नहीं करना है, ये बड़े लोग करेंगे, लेकिन छोटे बच्चे अगर घर में है तो आप उनके पास ही रखेंगे ताकि वो जब इनहेल करेंगे तो उनकी जो कंजेशन है उसमें आराम मिलेगा, जो उनकी नाक बंद हो गई है उसमें आराम मिलेगा। नाक बंद होने में ये भी कर सकते हैं, जो पोटली आपने बनाई है वो बच्चों की नोज़ के पास रखेंगे, तो बच्चे जब उसे इनहेल करते हैं तो वहाँ भी नाक खुलती है। सिरहाने के पास तो रखना ही है, लेकिन जब आप नोज़ के पास भी उसे ले जाते हैं तो बच्चे जब उसकी भीनी-भीनी खुशबू लेते हैं तो वहाँ भी जो नाक बंद की प्रॉब्लम है उसमें काफ़ी आराम मिलता है। तीसरा इस्तेमाल, यहाँ पे अजवाइन की चाय। अजवाइन की चाय बच्चों को कैसे देंगे, लेकिन ये चाय नहीं है। यहाँ पे क्या करना है, आपको 1 ग्लास पानी लेना है, 1 चम्मच अजवाइन डालना है और उसे खौलाना है अच्छे से जब तक वो हाफ कप ना हो जाए। इसके बाद आप उसे छान लीजिए। छोटे बच्चे हैं तो आप उन्हें गुड़ मिला के आप 2-3 चम्मच करके आप दें। बड़े लोग हैं तो उनको आप ऐसे भी दे सकते हैं या हल्का हनी या गुड़ मिला के भी उनको दे सकते हैं पीने के लिए। छोटे बच्चे जनरली बहुत पसंद नहीं करते हैं तो उनको हल्का आप ठंडा करके हल्का सा 1 चुटकी नमक डाल के, अगर नमकीन पसंद करते हैं तो वहाँ पे आप पिलाएं। अगर नमकीन नहीं पसंद करते हैं तो हल्का सा शहद या गुड़ मिला के उनको गुनगुना पिला दें। तो इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, स्पेशली अगर पेट में मरोड़ हो गई जो ठंड में अक्सर हो जाती है तो उसमें भी फ़ायदा मिलता है। कफ में बहुत फ़ायदा मिलता है, बच्चे को कुछ नहीं पच रहा है उसमें बहुत फ़ायदा मिलता है, बहुत ज़्यादा बच्चे वॉमिट कर रहे हैं तो वहाँ भी इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो ओवरऑल जब अजवाइन का सेवन बच्चे करते हैं तो उनकी बॉडी बहुत जल्दी हील करती है। चौथा है अजवाइन तेल की मालिश। ये तेल कैसे बनाना है ये मैं मोटा मोटी आपको बता देती हूँ, लेकिन इसका एक वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है जो मैं आपको इस वीडियो के बाद में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, तो वहाँ आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक कड़छी लेना है, उसमें भर के आप सरसों तेल लेंगे, 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे, इसके बाद उसमें 2 कली आप लहसुन की डालेंगे और तेल को अच्छे से खौलने देंगे। जब तेल ब्राउन हो जाएगा तो उसे छान लेंगे और जब तेल थोड़ा ठंडा होने लगेगा, हल्का गुनगुना रहेगा, तो उस तेल से बच्चों की छाती पे, पीठ पे, हाथ पे और पंजों पे मालिश करेंगे।
तेल हल्का गुनगुना ही यूज़ करेंगे और हमेशा सरसों तेल में ही करेंगे। तो बच्चों को जो बहुत ज़्यादा ठंड लग जाती है, बहुत ज़्यादा जो जकड़न हो जाती है, उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। क्योंकि तेल का तासीर काफ़ी गर्म होता है, तो बच्चों के बदन दर्द में भी काफ़ी फ़ायदा करता है। और जब बच्चे को इस तेल से मालिश की जाती है, तो उनकी कफ़ और कोल्ड में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो घर में अगर छोटे बच्चे हैं, तो आप बिल्कुल ही ठंड में सरसों तेल ज़रूर रखें, अजवाइन ज़रूर रखें, लहसुन ज़रूर रखें, क्योंकि आप छोटे बच्चों को ठंड लगना ही लगना है। तो ऐसे में जब ये उपाय हमें पता होगा, तो तुरंत से उसका इस्तेमाल हम शुरू कर देंगे। तो अजवाइन तेल की मालिश से भी बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। 5वां तरीका, यहाँ पे क्या होता है कि बच्चे अगर थोड़े बड़े हैं, तो आप क्या करेंगे, अजवाइन को थोड़ा-सा तवा पे रोस्ट कर लेंगे, फिर उसे पीस लेंगे, फाइन पाउडर बना लेंगे। और क्या करेंगे, उस पाउडर को या तो आप शहद के साथ या फिर आप गुड़ के साथ बच्चे को खिलाएँगे और तुरंत पानी पिला देंगे। तो इससे भी कफ़ एंड कोल्ड में बहुत फ़ायदा मिलता है। थोड़ा पाउडर तीखा होता है, तो बच्चे जनरली नहीं प्रेफ़र करेंगे, तो अगर थोड़े बड़े बच्चे हैं, तो उन्हें आप मेडिसिन बोल के आप दे सकते हो। छोटे बच्चे हैं, तो उन्हें आप बिल्कुल ज़रा-सा देंगे, पानी पिला देंगे, तो इससे भी बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो ये कुल 5 तरीके हैं, अलग-अलग तरीके हैं अजवाइन सेवन का। किसी भी तरीके से बच्चे को अजवाइन का सेवन ज़रूर कराएँ, तो आप देखेंगे बच्चे को जो कफ़ एंड कोल्ड और बहुत ज़्यादा बदन दर्द, छाती में दर्द, बहुत ज़्यादा जो कफ़ से जकड़न हो गई है, उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। ये अजवाइन के बारे में आयुर्वेद में भी काफ़ी कुछ लिखा गया है, ये बहुत ही फ़ायदा करता है, तो इसे आप अपने घर में ज़रूर रखें, बच्चों को इस ठंडी इसका ज़रूर सेवन कराएँ और आप देखेंगे आपके बच्चे तुरंत अच्छे हो जाएँगे। ये रहा आज का वीडियो, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अजवाइन तेल कैसे बनाना है, अजवाइन की पोटली कैसे बनानी है, अजवाइन की चाय कैसे बनानी है, इस पे मैंने काफ़ी वीडियोज़ बनाए हुए हैं, जिसका मैं लिंक भी दे रही हूँ। जाके देखिए और देखते रहें मॉम्स प्लैनेट इंडिया। थैंक यू।